और दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाह रहा था, श्वास के लिए, अस्थमा के लिए और खांसी के लिए, उसके लिए भी यदि आप खांसी की कोई भी औषधि है, जैसे हम लोग बनाते हैं स्वासारिक वात। स्वासारिक वात एक श्वास रोगों के लिए, कफ रोगों के लिए, एलर्जिक प्रॉब्लम्स के लिए बहुत ही कारगर और बहुत ही उत्तम और गुणकारी योग है। तो वो स्वासारिक वात के अंदर यदि आप थोड़ी सी रुद्रवंती डाल दें तो और भी चमत्कारिक और दिव्य प्रयोग गुण वह दिखाता है। तो इसमें यह जरूरी नहीं है आपको रुद्रवंती मिलेगा तो आप उसको डालें, क्योंकि यह बहुत सुगमता से मिल नहीं पाता है। तो उन सब रोगों के लिए स्वासारिक वात बहुत ही जीवनदायी और बहुत ही गुणकारी और बहुत ही लाभकारी है, श्वास और खांसी के लिए।